Hello, my dear learners. Today we are going to read a poem, A Red Red Rose by Robert Burns. So, those who are watching my channel for the first time, please do subscribe my channel. So, Robert Burns was a Scottish poet who was born on 25th January 1759 and he died on 21st July 1796. And he is Robert Burns. He is known as the national poet of Scotland. And this particular poem, A Red Red Rose, this was published in 1794. This is a 16 lines poem and the rhyme scheme is ABCB. So what is the theme of this poem? ये जो पोएम है इसका जो थीम है, इसका थीम है लव एंड ब्यूटी. तो जो पोएट हैं वो अपने बिलवेड से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं और वो कह रहे हैं कि उनकी जो बिलवेड है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, उनका प्यार जो है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और इटर्नल है. और पोएट ये कहना चाहते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए, ये वर्ल्ड चाहे जितने दिनों तक चले, चाहे कितने एजेस हो जाएं, लेकिन वो अपना प्यार करना अपने बिलवेड से वो कभी नहीं छोड़ेंगे. सो लेट्स स्टार्ट द पोएम नाउ. Oh my love, like a red, red rose. So the very first line, the poet is telling that my love is like a red, red rose. तो पोएट अपने प्यार को एक रोज़ के साथ कंपेयर कर रहे हैं. यू ऑल मस्ट हैव सीन कि रोज़ फ्लावर कितना खूबसूरत होता है, वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होता है. इट्स ब्यूटिफुल. सो वैसे ही पोएट कह रहे हैं रोज़ फ्लावर जैसे खूबसूरत होता है, जितना खूबसूरत होता है मेरा प्यार भी वैसे ही खूबसूरत है और प्योर है. इट्स लाइक अ रेड रेड रोज़ that's newly sprung in June. So the rose that has just blossomed in June. तो यहाँ पोएट अपने लव को रोज़ के साथ कंपेयर कर रहे हैं. तो वो कह रहे हैं माई लव हैज़ जस्ट स्टार्टेड नाउ इन जून. तो उनका ये जो प्यार है ये भी जून में शुरू हुआ है. Oh my love, like the melodies. So my love is like the melodies. पोएट यहाँ पे यही कह रहे हैं कि मेलोडीज़ जो प्यारी धुन होते हैं, जो प्यारे गाने होते हैं, जो हम अपने कानों से जब वो सुनते हैं तो हमारे कानों को वो कितने अच्छे लगते हैं, बहुत मीठा सा धुन होता है. तो वैसे ही माई लव इज़ लाइक दैट मेलोडी, माई लव इज़ लाइक दैट स्वीट मेलोडी. As far art thou my bonny lass. So my dear beloved, you are so beautiful. The poet, he is comparing his girlfriend that you are so beautiful. उनके जो beloved है, she is very much beautiful. So deep in love I am. So the poet is telling that I am deeply and madly in love with you. मैं तुमसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करता हूँ. And will love thee still my dear. I will love you till the end of my life. मैं तुम्हें तब तक प्यार करता रहूँगा जब तक मेरे बॉडी में मेरे सांसें हैं. वो कह रहे हैं मैं तुमसे तब तक प्यार करता रहूँगा जब तक मैं जिंदा हूँ. Till the seas gang dry. I will love you till that point of time, till the seas dries up. मैं तुम्हें तब तक प्यार करता रहूँगा जब तक ये जो ओशन है जब तक ये सूख ना जाए, उस पॉइंट तक मैं तुम्हें प्यार करता रहूँगा. Till the seas gang dry my dear. Till the seas dries up. जब तक समंदर पूरा सूख नहीं जाता. And the rock melts with the sun. एंड द रॉक मेल्ट्स विद द सन. व्हाट इज़ द मीनिंग? जैसे आप देखोगे जैसे रॉक्स जितने पुराने होते जाते हैं वो जब सन की रेज उसमें गिरती है तो वो जो रॉक्स होते हैं वो हार्श सन की रेज की वजह से वो टुकड़े टुकड़े होके टूटते हैं. वो और उनको ये प्रोसेस, वो टूटने के लिए, ये प्रोसेस होने के लिए बहुत सालों साल लग जाते हैं, एजेस लग जाते हैं. तो पोएट वही कह रहे हैं कि जब तक वो रॉक्स जो हैं, ह्यूज रॉक्स, वो जब तक सन की रेज से टूटेंगे और पीसेस में आएंगे, गिरेंगे और डिके होंगे, उस पॉइंट तक मैं तुम्हें प्यार करता रहूँगा. आई विल लव दी स्टिल माई डियर एंड आई विल लव यू स्टिल माई डियर. कि जब तक वो रॉक्स टूटेंगे और सब कुछ वो रॉक्स वो पूरा बिखर जाएंगे नीचे तक, तो उस पॉइंट तक मैं तुम्हें प्यार करता रहूँगा. वाइल द सैंड्स ओ लाइफ शेल रन. और when we will die, वो कह रहे हैं कि जब तक मैं जिंदा हूँ, मेरी आखिरी सांस तक मैं तुम्हें प्यार करता रहूँगा. And fare thee well my only love. So he is telling that I will love you till the end of my life. और मैं तुम्हें गुड बाय तब तक नहीं बोलूँगा जब तक मैं मर नहीं जाता.
and fare thee well a while. So and bye for a certain time. तो वो कह रहे हैं जब मैं मरूंगा कुछ टाइम के लिए मैं तुमसे अलग हो जाऊंगा और उस टाइम पे मैं तुम्हें बाय बोल के जाऊंगा। जब पोएट और उनकी बिलवेड पोएट की डेथ हो जाएगी तो वो अलग हो जाएंगे, फिजिकली वो दोनों साथ में नहीं होंगे, लेकिन वो कह रहे हैं उस छोटे टाइम के लिए जब तक डेथ हो जाएगी मैं तुम्हें बाय बोल के चला जाऊंगा, बिकॉज फिजिकली बोथ आर नॉट प्रेजेंट एट द सेम टाइम। एंड आई विल कम अगेन माई लव, बट ही इज टेलिंग दैट आई विल कम अगेन माई लव। तो वो कह रहे हैं जब मेरी डेथ हो जाएगी उस छोटे टाइम, जो वो टाइम पीरियड होगा उस टाइम तक हम दोनों अलग हो जाएंगे, मैं तुमसे बाय बोलूँगा और मैं चला जाऊँगा, बट आई विल कम बैक अगेन, पर मैं फिर से लौटूंगा। किसके लिए लौटेंगे? वो अपने प्यार के लिए वो वापस आएंगे। Who it were 2000 miles and if I have to walk a 10,000 mile, अगर मुझे 10 miles चलना भी पड़े then also I will go, मैं चल के जाऊंगा और अपने प्यार के पास में वापस जाऊंगा। So this is the end of the poem। और ये बहुत छोटी सी पोएम है जहाँ पोएट कह रहे हैं अपने बिलवेड से कि वो उनसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं और ये यूनिवर्स के, अर्थ के ख़त्म होने तक, उस एंड पॉइंट तक, ओशन के सूखने तक, उस पॉइंट तक वो उनसे प्यार करते रहेंगे। जब तक उनके बॉडी में उनकी लाइफ है तब तक वो उनसे प्यार करते रहेंगे और मरने के बाद भी वो आएंगे और उनको जितना भी मुश्किल झेलनी पड़े वो झेलेंगे और उनके प्यार को देखेंगे। सो फिज़िकली वो मर जाएंगे लेकिन मेंटली उनके माइंड में, उनके हार्ट में उनकी बिलवेड उनके साथ हमेशा रहेगी। उनके उन दोनों का प्यार को कोई अलग नहीं कर सकता। सो दिस इज़ द एंड ऑफ द पोएम। आई होप आपको पोएम समझ में आई हो एंड प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।